नमस्कार। आप सभी का हमारे YouTube चैनल स्वस्थ जीवनचर्या में स्वागत है। मैं अश्विनी त्यागी आप सभी के समक्ष एक छोटा सा मिशन लेके आया हूँ। वो है रोग मुक्त भारत। हम चाहते हैं भारत के प्रत्येक व्यक्ति, बालक, वृद्ध, युवान, स्त्री, पुरुष सभी निरोग हों, स्वस्थ हों, खुशी हों। इसलिए इस मिशन से भारत के प्रत्येक नागरिक को जुड़ना चाहिए और भारत को रोग मुक्त बनाना चाहिए। भारत को रोग मुक्त बनाने के लिए हमारे पास हमारे ऋषियों की धरोहर है। महर्षि चरक, महर्षि सुश्रुत, महर्षि भागवत, पतंजलि आदि ऋषियों ने हमें योग, आयुर्वेद और प्राकृतिक चिकित्सा दी। और हमारे ऋषियों ने हजारों साल पहले ही वर्णन कर दिया था किस ऋतु में क्या बीमारी होगी, किस क्या क्या कारण होंगे और किस प्रकार से उसकी चिकित्सा की जाएगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी शीतकाल चल रहा है। इसमें मुख्यतः हेमंत और शिशिर ऋतुएं आती हैं। इस हेमंत चल रही है, इसमें स्वाभाविक रूप से कफ की वृद्धि रहती है शरीर में। तो इस समय कफज रोग अधिक अधिक होते हैं, जैसे खांसी का होना, जुकाम का होना, शरीर में भारीपन रहना, अपचन का होना, नींद अधिक आना, नेत्रों से अधिक मल का निकलना, कंठ में भारी भारी सा रहना, गला भरा रहना। ये सब चीज़ें मुख्यतः इस ऋतु में होती है। और इस ऋतु में मुख्यतः जो है बालक, बाल्यावस्था के बच्चे होते हैं, वो अत्यधिक परेशान रहते हैं। छोटे छोटे बच्चे हैं, वो बड़ा परेशान रहते हैं खांसी जुकाम से। और आमतौर पर हम जो है इसके उपचार के लिए हम आधुनिक चिकित्सा में बड़े जो है कफ सिरप आती हैं उनका ही प्रयोग करते हैं। तो वो कफ सिरप कुछ समय तो आपको लाभ देंगी और उसके बाद फिर परेशानी करती हैं। ज़्यादा समय तक आप उनको यूज़ करें कफ सिरप को तो परेशानी देने लगती हैं। तो परेशानी के तौर पे जो है आपको छोटे छोटे बच्चे हैं, उनका मुंह सूख जाता है, उन्हें नोसिया रहता है, पेप्टिक अल्सर्स हो जाते हैं कईयों को। तो जो गैस्ट्रिक इरिटेशन इत्यादि जो है उसके साइड इफ़ेक्ट होने लगते हैं अगर ज़्यादा अगर हम कफ सिरप का यूज करें तो ये सारी चीज़ें होने लगती हैं। क्योंकि कफ सिरप में जो कंटेंट जो होता है वो है क्लोरोफेनेरेमाइन, डाइफेनेरियामाइन, ब्रोमोहेक्साइन, पोटेशियम पोटेशियम आयोडीन इत्यादि जो है, डेक्सामेथोर्फन आदि का यूज़ होता है। तो ये है इसमें जो कार्बोसिस्टीन है, ये तो पेप्टिक अल्सर के लिए बहुत अहम रोल प्ले करती है। अत्यधिक रूप से अगर कफ सिरप का प्रयोग किया जाए तो वो हानिकारक होता है, ये बात है। अगर तो क्या है योग और आयुर्वेद में जिसका प्रयोग किया जाए और हम खांसी जुकाम से सही हो जाएं। तो योग आयुर्वेद में जो है मुलेठी का जो ऋषियों ने अत्यधिक वर्णन किया है मुलेठी का खांसी जुकाम के लिए, मुलेठी का सबसे महत्वपूर्ण प्रयोग बताया है। अगर हम मुलेठी चूर्ण को 4 से 5 ग्राम चूर्ण सुबह शाम शहद के साथ ले लेते हैं तो आपको खांसी जुकाम बड़ा आराम मिलेगा। पूरा सीजन, बच्चे छोटे छोटे हैं, पूरा सीजन खांसते खांसते निकल जाता है। अगर आप उनको जो है मुलेठी का चूर्ण दे दीजिए, 4 से 5 ग्राम चूर्ण शहद के साथ दो सुबह शाम, अत्यधिक लाभ मिलेगा। अगर उसके साथ ही साथ जो है अगर मुलेठी क्वाथ का भी प्रयोग के लिए कर लिया जाए तो वो तो और लाभदायक होता है। मुलेठी क्वाथ का 400 ग्राम, 400 ml पानी ले लीजिए, उसमें जो है 10 ग्राम जो है मुलेठी चूड़ क्वाथ को डालना है और उसको पकाना है जब तक वो 100 ml ना रह जाए। 100 ml रह जाए उसके बाद छान के उसको पी लीजिए। तो बड़ा लाभ, थोड़ा गुनगुना गुनगुना पीजिए, बड़ा लाभदायक रहता है। इसके अलावा जो है आप हरितकी और सूखा अदरक को भी अगर शहद के साथ लेते हैं, हरित का चूड़ आता है और अदरक का भी घर पे भी बना सकते हैं। नहीं तो आप जो है मार्केट में भी हरित की चूड़ आता है और सौंठ का। हरितकी का तो आचार्य ने बहुत महत्वपूर्ण वर्णन किया है। हरितकी और सौंठ को जो है शहद के साथ ले लो तो वो भी बड़ा लाभदायक रहता है। इसी के साथ सीतोपलादी और त्रिकटु चूर्ण जो है वो भी बड़ा लाभदायक है। सीतोपलादी में जो है मुख्यतः मिश्री, बंसलोचन, पिपली और सूक्ष्म मिला दालचीनी का प्रयोग किया जाता है। त्रिकटु में शुंठी, पिपली और जो है काली मिर्च का प्रयोग किया जाता है। घर पर भी बना सकते हैं इन सब चीज़ों को, ऐसा कहीं नहीं कि मार्केट से ही, मार्केट में भी आती है, सब ब्रांडेड हैं। ब्रांड मतलब जो कंपनी की आती है ये भी ले सकते हैं, नहीं घर पे बना लीजिए वो तो और अच्छा है। इसी के साथ साथ अगर जो है आप थोड़ा सा हल्दी ले लो, अदरक ले लो, प्याज और लहसुन, इन सब का लेप बना लो और जो है लेप बना के नहाने से पहले अपने गले पे और जो छाती का रीजन है वहाँ लगा लो आधा घंटे पहले। तो ये भी बड़ा लाभदायक रहता है। अगर अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा खांसी जुकाम से परेशान रहता है, छोटे छोटे बच्चे तो रहते ही हैं, और जो भी रहता है परेशान, तो उसमें ये उपाय जो है सबसे महत्वपूर्ण रहता है।
और उसके साथ साथ आप प्राणायाम भी कर सकते हैं। प्राणायाम में कपालभाति, भस्त्रिका, अनुलोम विलोम, ओमकार का ध्यान इत्यादि प्राणायाम हैं, वो आप कीजिए। आपको बड़ा आराम मिलेगा। कफ सिरप से तो जो है आपको मुक्ति मिल ही जाएगी अगर आप ये सब करते हैं। और आपको अगर कोई दिक्कत है तो मेरा नंबर है 8005964552। इस पे आप व्हाट्सएप पे, आपको कोई परेशानी है तो, खांसी जुकाम कुछ भी हो, कोई भी दिक्कत है। ये तो एक मेरा वीडियो था जिसमें खांसी जुकाम मैंने जो है मुख्यतः बर्डन बताया इसके बारे में, क्योंकि इस समय जो है खांसी जुकाम से बच्चे बड़ा परेशान रहते हैं और कफ सिरप पीते रहते हैं, लेकिन उससे कोई लाभ नहीं मिलता उन्हें। तो इसके लिए जो जो मैंने इस वीडियो में बताया है उनको उपाय कीजिए, आपको बड़ा लाभ मिलेगा। धन्यवाद।